कॉपर पे भी को ड्रिल मशीन की मदद से यहाँ पे स्विचिंग बना रहे। देख सकते हैं इस तरह के बिट्स आते हैं अपने को। तो यहाँ पे जो है अपने को हाफ और ये 1/4 का पाइप है। तो यहाँ पे जो है अपन को जो इंडोर है, इंडोर के फ्लेनट यहाँ पे कट हो गए थे। जो अपने को फ्लेनट टाइट करने के लिए यूनियन आता उसका, वो कट हो गया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं स्विचिंग बना रहे आराम से। जो है ये अपने को ड्रिल मशीन की मदद से ये बिट से जो है स्विचिंग बन जा रही। देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही जो है यूज़फुल है ये। अभी अपन अगर कहीं अपने पास मिला तो इसको टेस्टिंग करके जो है परफेक्टली कैसा काम करता है क्या है इसके बारे में अपन देखेंगे। तो अभी तो जो है आराम से इस तरह से कनेक्ट हो गया, कुछ एक्स्ट्रा टूल की ज़रूरत नहीं पड़ी अपने को।